तो ना एक मेरी फ्रेंड है, उसका नाम उज्जवल है। ओके, तो हम उसको इंग्लिश में अगर बुलाएं तो कैसे बुलाएंगे? सिनोनिम एंटोनिम के ज़रिए हम उसको बुलाएंगे हाय ब्राइट, हाय ब्राइट। एंड नेक्स्ट फिर खुश या फिर खुशी, चीयरफुल और ग्ली, GLEE, ग्ली। एंड एक है विशाल, नाम अगर किसी का हो तो विशाल को हम ह्यूज भी बोल सकते हैं, हाय ह्यूज बॉय। और अगर हम बुला सकते हैं उसको गिग्नेटिक करके, क्योंकि देखो जो बृहस्पति है उसका सबसे बड़ा जो उपग्रह है वो भी गिग्नेटिक है, तो विशाल मतलब कि बहुत बड़ा, गिग्नेटिक। ओके, गिग्नेटिक।